ये बाइक के इंजन का पिस्टन देख रहे हैं और पिस्टन में ये नीचे आप देख रहे हैं ये ऑयल रिंग्स हैं। ठीक है, इसमें 3 रिंग का कॉम्बिनेशन होता है और ऊपर फिर आप देखेंगे इसमें 2 रिंग लगी रहती हैं, कंप्रेसर रिंग लगी रहती हैं और ये आपका गजन पिन होता है। गजन पिन से कनेक्टिंग रॉड कनेक्ट रहता है। ये नया पिस्टन आप देख सकते हैं और ये एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, कॉपर अलग बना रहता है। ऑयल रिंग प्रोवाइड करते हैं आप लुब्रिकेशन के लिए और जो कंप्रेसर रिंग होती हैं वो बेसिकली सीलिंग के लिए प्रोवाइड करते हैं, जिससे जो कंबशन हो रहा है, कंबशन के प्रोडक्ट नीचे की तरफ न जाएँ, क्योंकि नीचे की तरफ जाएंगे तो प्रेशर कम होगा तो उससे फिर वर्क लॉस होगा। तो वो सीलिंग का काम करती हैं बेसिकली कंप्रेसर रिंग और ऑयल रिंग ऑयल की सप्लाई की। ये आप देख सकते हैं बाइक के पिस्टन है, वो 100 सीसी, ये 200 सीसी की बाइक है और वो 100 सीसी का था जिसका 0.5 सेंटीमीटर डाया था।